हेलो, हाय, अस्सलाम वालेकुम। हम आए हैं अभी कोटपल्ली प्रोजेक्ट घूमने के लिए। ये देख सकते हैं व्यू आप पानी का किस तरीके से जा रहा। ये देख सकते हैं हमारे बुरहान भाई। और आपको और एक चीज़ बताता हूँ। देखिए, ये हमारे हॉलीवुड के मुनीर भाई है। ये पानी का व्यू देख सकते हैं आप, एकदम मस्त है।